ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله بالقاسم محمد مظاهر جلالك وجمالك ولعنة الله على أعدائهم الشاكين فيهم والمنحرفين عنهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي عن لا بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي صلوات على محمد آگے پیچھے ہے ملا لیجیے اس کو ایک اور صلوات پڑھیے محمد میں نے اسی کو پڑھا تو بات یہاں تک آئی کہ اگر انسان چاہتا ہے کہ اپنے دین پر قائم رہے اپنے مذہب پر قائم رہے تو پیغمبر کی اس وصیت پر اس کو عمل کرنا ہوگا وصیت کیا ہے پیغمبر کی کہ قرآن اور اہل بیت دونوں سے اگر وابستہ رہو گے تب تو گمراہی سے بچ سکتے ہو اور اگر ان دونوں میں سے کسی ایک کا بھی دامن تمہارے ہاتھ سے چھوٹا قرآن چھوڑ دیا تب بھی ہدایت مشکل ہے اور اگر اہل بیت کو چھوڑ دیا تب بھی ہدایت مشکل ہے اس لیے کہ قرآن بتائے گا کہ اہل بیت کیا ہے اور اہل بیت سمجھائیں گے کہ قرآن کا مطلب کیا ہے اس لیے کہ بغیر اہل بیت کے اہل بیت کو جانے دیجیے اردو آپ جانتے ہیں ان کی بات نہیں کرتا ایک دم مہاراشٹرین ہو بیچارے لیکن آپ تو ماشاءاللہ اردو جانتے ہیں آپ کا دعویٰ ہے کہ آپ اردو جانتے ہیں تو لفظ اس کا مطلب بتائیے آپ لوگ نہیں بنتے ناظرین سے فاضل ہیں ان سے پوچھتا ہوں خود اپنے سے پوچھتا ہوں کیوں کسی کو کہوں کہ آپ اس کا مطلب بتائیے دو طرح کے داماد ہوتے ہیں ہے نا دو طرح کے ایک وہ ہے داماد کہ وہ جو شادی کے چوتھے دن آئے تو آج 22 سال ہو گئے جانے کا یہ کس قسم کے ہوتے ہیں تو کیا جگہ ہوتے ہیں کسی کی بات لگ گئی اتفاق کسی بچے نے شرارت کر دی مذاق میں کچھ کہہ دیا اب ان کو کھل گیا آج تب گئے آج پہنچے گھر اور اپنی ساس اما سے کہنے لگے میں سوچتا ہوں یو پی چلا جاؤں میں سوچتا ہوں اپنے گھر چلا جاؤں یہ تو بیچارے 20 سال سے ہی سننے کو تیار تھے یہ آپ نے 20 سال کے بعد جملہ فرمایا تھے بہت پہلے سے سننا چاہ رہے تھے تو سسرال والوں نے کیا کہا جائیے آپ کے اس جملے پر کہ میں اپنے وطن جانا چاہتا ہوں سسرال والوں نے کیا کہا چاہیے اس چاہیے کا مطلب کیا ہے ترجمہ کیجیے نا اردو آتی ہے آپ کو اس چاہیے کا ترجمہ کیجیے گا اس چاہیے کا ترجمہ ہوگا دفان ہوئیے اس چاہیے کا ترجمہ ہوگا گھر خالی کیجیے اس چاہیے کے اندر نفرت پوشیدہ ہے کہ نہیں پوشیدہ ہے اس کے مقابلے میں دوسرا داماد ہے
20 साल हो गए शादी को, वो जो दो दिन के लिए आए थे तब से लड़का जवान हो गया, अभी तक मौका ही नहीं मिला। इतनी दूर है बेचारा आए कहां से? बाबा डायनेमिक एनर्जी में सर्विस करते हैं। इधर बड़ी मुश्किल से मालूम ये हुआ कि साहब को ऑस्ट्रेलिया कहीं लेक्चर वेक्चर में जाना था, बंबई से फ्लाइट थी, कुछ 12 घंटे 15 घंटे लेट हो गई। उन्होंने सोचा चलो बगल में यही है, पूना हो लिया जाए या मालेगांव हो लिया। अभी आज पहुंचे मालेगांव, आ गए महाराजी महल्ले वाला खानदान वाले रिश्तेदार, रुक जाओ, नहीं मेरी फ्लाइट है और ये टिकट है, मुझको सुबह पहुंचना है। जब देखा कि ये रुकने को तैयार नहीं है, तब आजीज आके क्या कहा, जाइए। इस जाइए का तर्जुमा क्या है जानते ना, इस जाइए का ट्रांसलेशन क्या है के दिल तो नहीं चाहता, ये जबरदस्ती का चाहिए है। चूंकि आपके पास वक्त, तो इस चाहिए में इंतहाई मोहब्बत पोशीदा है कि नहीं है? पहले वाले चाहिए में नफरत है, दूसरे वाले चाहिए में मोहब्बत है। आप एक कागज पर लिख दीजिए कि जनाब जैद ने अपने दामाद से कहा चाहिए, नीचे लिखिए, और जनाब खालिद ने भी अपने दामाद से कहा चाहिए, और अब किसी से कहिए इन दोनों चाहिए का तर्जुमा कीजिए। जिस उर्दू में पैदा हुए, जिस उर्दू में पले बढ़े, जिस उर्दू में हमने आँख खोली, उस उर्दू का एक मामूली से चाहिए का लफ्ज तो हम तर्जुमा कर नहीं सकते हैं। चाहिए का तो हम क्यों नहीं कर सकते, का इसलिए किसी भी लफ्ज के लिए, देखिए चाहिए भी जाइए चाहिए, अच्छा चाहिए जाने दीजिए, सलाम अलैकुम, हाँ आइए आइए, ये तो आइए हो गया, और दूसरा साल आइए। अभी दोनों आइए को लिख दीजिए कि जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ मौलाना वसीय सर ने कहा से आइए, उन्होंने कहा साहब अच्छी बात किया, उन्होंने कहा आइए, बाकी क्या बुरा कहा भाई, आइए ना कहता तो कहता क्या, तो ये आइए का तर्जुमा गड़बड़ कहाँ से होगा? जब तक आप मेरे लहजे से वाकिफ नहीं होंगे तब तक आइए का सही मफहूम, जब तक बैकग्राउंड से वाकिफ नहीं होंगे तब तक चाहिए का सही मफहूम। तो एक उर्दू जिसमें हम पले पड़े हैं और लो रोज जिस लफ्ज को बोलते हैं उसका आइए और जाइए तो हम समझ नहीं सकते, तो वो कुरान जो अरबी में नाजिल हुआ, जिसका बैकग्राउंड नहीं जानते, जिसकी शान नुज़ूल नहीं जानते, जिसका लहजा नहीं जानते, हम उस कुरान का तर्जुमा क्या कर सकते? इसीलिए नबी ने फरमाया इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तकर, अल्लाह की किताब और मेरी तरफ बताएगी कि शायद का बैकग्राउंड क्या है, उसका लहजा क्या है। मोहम्मद वाले मोहम्मद क्लास में पढ़ा रहा है, उसी सब्जेक्ट में हमारे अब्बा भी माहिर है,
रात में अब्बा से बाकायदा पढ़ के गए और उसमें क्या क्या जो है वो इश्कालात और इतराजात हो सकते थे सब अब्बा ने हमारे बता दिया, समझा दिया, पढ़ा दिया। अब जब क्लास में पहुंचे खड़े हो, मैंने कहा मार साहब ने ताड़ लिया कि ये घर से पढ़ के आया है, समझ के आया है, इस वक्त समझना नहीं चाह रहा, बस सिर्फ एतराज कर रहा है। जैसे ही मास्टर साहब को यह अंदाजा होगा कि ये लड़का एतराज कर रहा है, मार साहब का बैठो इन्नी आलम माला तालम, जो मैं समझता हूँ तुम नहीं समझते। ये कब जवाब होगा मास्टर साहब का, जब ये समझेंगे कि मैं एतराज कर रहा हूँ। लेकिन अगर मैं शरीफ आदमी हूँ, बात मेरी समझ में नहीं आई है और आप मास्टर साहब से खड़े होकर पूछा, बैठो समझाता हूँ, इन्नी आलम माला तालम बेटा, जो मैं समझता हूँ वो तुम। अब ये फरिश्तों को जो अल्लाह ने जवाब दिया किस लहजे में दिया, अगर फरिश्तों ने एतराज किया कैसे वो खलीफा बनाइएगा जो फसाद पर पाके, हम तो तस्बीह करते हैं। अगर एतराज है खुदा पर तो इन्नी आलम माला तालम डांटने के अंदाज में होगा, चुप कह रहो इन्नी आलम माला तालम, मैं खुदा हूं, जो मैं समझता हूं वो तुम नहीं समझ सकते। लेकिन अगर फरिश्ते बेचारे भूले अल्लाह के मुकाबले में, कहा पिछली मखलूकात में ऐसी गड़बड़ हो चुकी है जिन्होंने भी ये बदमाशियां कर ली है, फरिश्तों को ये शर्म कहीं आने वाली जो इंसानियत है वो भी ऐसे ही करे। ज्यादा समझने के लिए आवाज दी, पालने वाले कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि जमीन पर फसाद बर्पा करें, खुरेजी बर्पा करें। अब अल्लाह ने क्या जवाब दिया, मेरे मासूम फरिश्तों तुम्हारा एतराज अपनी जगह सही है लेकिन इन्नी आलमो माला तालमून, जो मैं समझता हूँ वो तुम नहीं समझते हो। अगर एतराज है तो इन्नी आलमो माला तालमून डांटने के अंदाज में होगा, अगर समझना चाहते हैं तो इंतहाई प्यार के लहजे में होगा। ये कौन बतलाएगा कि इन्नी आलमो तालमून माला तालमून का लहजा क्या है? नबी ने आवाज दी, इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तकबिल, हमारी औलाद बतलाएगी कौन सी आयत किस लहजे में नासिल हुई। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद, सीमेंट की बोरी उठाने के लायक है भी के नहीं है।
तो अकल कहती कोई भी अकलमंद इंसान हमको उस चीज का हुक्म नहीं दे सकता जो हमारे बस से है। अब क्या अल्लाह के लिए बात मुनासिब है कि हमसे किसी ऐसी चीज को मांगे जो हमारे बस से बाहर हो? नहीं हो सकता ना। इतना समझिएगा। अब आइए शुक्रिया। पहले तैयार शुक्रिया के किसको है? शुक्रिया है क्या चीज? शुक्र के सिलसिले में जो बुजुर्ग शायद उन्होंने गुलिस्ता पढ़ी हो, आपने तो यकीन पढ़ी हो, गुलिस्ता के मुकदमे में शेख सादी ने शुक्रिये के सिलसिले में एक बात कही है और बड़े मजे की। गौर कीजिए, पालने वाले हर नफसी के दुरूनायत मुमित हयातस व हर नफसी के बुरूनायत मुफर सातस, बस पर हर नफसी दो नेमती और पर हर नेमती शुक्री वॉचे। ए अल्लाह, हर वो सांस जो अंदर जाती है, आपसे पूछता हूं अगर सांस अंदर जाना बंद हो जाए तो मौत है कि नहीं? सांस अंदर गई रुक जाए बाहर ना आए तो मौत है कि नहीं? तो सांस का अंदर जाना भी जिंदगी का सबब है और सांस का बाहर आना भी जिंदगी का सबब है। इसी को शादी ने कहा, अल्लाह जो सांस अंदर जाती है वो भी जिंदगी में इजाफे का सबब, जो सांस बाहर आती है वो भी जिंदगी में इजाफे का सबब। बस हर सांस में दो नेमत है या नहीं है और हर नेमत पर एक शुक्र है या नहीं है? तो अकल क्या कहती? जब सांस अंदर जाए तो कहो शुक्र अल्लाह, जब सांस बाहर आए तो कहो। इसका मतलब सारा काम छोड़ के यही काम रह गया है, शुक्र अल्लाह शुक्र अल्लाह शुक्र अल्लाह शुक्र अल्लाह। फिर हो चुकी मजलिस, फिर हो चुका मातम, मौलाना बैठ के मेंबर से बस शुक्र अल्लाह ही कहते रहे। पालने वाले कहे, अच्छा चलिए एक जवाब इसका यह होगा कि भाई आपस में बात समझे नहीं, शुक्र अल्लाह का मतलब ये थोड़ी तक जबान से कहिए, दिल में कहता रहे जब सांस अंदर जाए तो दिल में कहता रहे शुक्र अल्लाह, जब बाहर आए दिल में कहता रहे शुक्र अल्लाह। हमने कहा चलो ये बात भी मान लेते, अगर चौथे इमाम का जुमला ना होता। चौथे इमाम का जुमला क्या है? फरमाते हैं दुआ मेरे इलाही कैफा अशकुरुक, ए मेरे अल्लाह कैसे तेरा शुक्र अदा करूं। ये जो आप मजलिस में आए हैं खुद से आए हैं? अगर अल्लाह ना चाहता, अगर एक नेता की सलवात पढ़िए मोहम्मद आज, एक नेता जी थे उनसे बड़े अच्छे ताल्लुकात थे मेरे, नौजवान किस्म के आदमी, उनकी शादी आयन 13 रजब को तय हो गई, ताल्लुकात भी तय कर ले बस भाई आराम है घर आ जाएंगे। गए वहां, शादी वादी हो गई, निकाह निकाह हो गया, उसके बाद अब वो डांस शुरू हुआ पानी का, हमारी तो हालत खराब है, अब क्या करें? चोरी चुपे खा मिले तो बकिया लो क्या जवाब देंगे? वहां अच्छा इतफाक है, मेरी गाड़ी में तेल खत्म हो गया था, इस गाड़ी से गए नेताजी, इसका मैंने कोई टंकी कर लिया, हमने मंगवाया 50 लीटर 10 लीटर डाल देंगे। अब जो गुस्से में निकले तो तेल ही भूल गए। कुछ दूर पहुंचे तब तक ड्राइवर ने कहा मौली साहब तेल नहीं है 12 लीटर तो कहां मिलेगा? अब अंदर से गुस्सा, कमबख्त 13 रजब छोड़ के निकाले गए, महफिल छोड़ करके शादी में गए थे, हम तो तुमको झेलना ही पड़ेगा। अंदर से एक अफसोस, चलते चलते याद आया कि यार यहीं 10 किलोमीटर पे अकबरपुर है, अकबरपुर में डॉक्टर के अगर पहुंच जाए तो उसके यहाँ जनरेटर से 2-4 लीटर तो मिली है, गाँव तक पहुंच जाए अपने। जैसे ही वहां पहुंचे मुंबई कैंपस है, मालूम हुआ साहब कुछ शायर कोई पढ़ रहा है, दौड़ते दौड़ते मस्जिद पहुंचे। जैसे ही वहां पहुंचे अफसोस था मेरा कि शादी के चक्कर में मौला का तस्करा छोड़ा, शायद मौला ने सुन ली, मैं यहाँ खुद से नहीं आया हूँ, अल्लाह की तौफीक थी कि जो आज 13 रजब को तकरीर करना नसीब था। इसे क्या कहते हैं? तौफीक है इजबारी। अल्लाह अगर न चाहेगा तो तुमसे काय खैर चले मजलिस आने के लिए, आधे रास्ते पहुंचे गए गाड़ी पंचर हो गई, पलट गए नहीं पलट गए, अभी स्टार्ट किया ना चाबी लगाई थी गाड़ी में, तब तक घर से पहुंचा कि भाभी की तबीयत बहुत खराब है, लौटी है भागे भागे बेचारे अस्पताल चले गए। तो ये मजलिस में जो आए हैं तो अल्लाह का करम है कि नहीं है? उसकी तौफीक, अगर अल्लाह तौफीक न दे तो कोई
انکار خیر کر ہو گئی بات. چوتھے امام نے کیا فرمایا, الہی کیف اشکرک, پالنے والے میں کیسے تیرا شکریہ ادا کروں, اس لیے کہ جیسے ہی میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں احساس ہوتا ہے کہ اگر تو نے توفیق نہ دی ہوتی تو تیرے شکریہ کے لائق میں نہیں تھا. بات سمجھے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ ساتھی والی بات چلیے مان بھی لیں کہ دل میں کہو, لیکن جیسے ہی ہم نے سانس اندر لی ہم نے کہا شکر اللہ, تو امام نے کیا فرمایا, یہ اللہ کی توفیق ہے کہ جو تم کو اس قابل سمجھا کہ تم شکریہ ادا کرو, یہ خود ایک نعمت ہے. تو جو شکر اللہ ہم نے کہا یہ اللہ کی نعمت ہوئی کہ نہیں ہوئی, لہذا بھی شکریہ کا شکریہ. جیسے ہی دوسرا شکریہ ادا کیا اب اس شکریہ کا شکریہ, تیسرا شکریہ ادا کیا اس شکریہ کا شکریہ, یعنی زندگی ختم ہو جائے ایک سانس کا شکریہ آدمی ادا نہیں کر سکتا. تو ساری نعمتوں کا شکریہ ادا. جبکہ کہتے ہیں علماء ہمارے ایک جسم انسانی میں 16,000 نعمتیں ہیں جو ایک انسان کے جسم میں پائی جاتی ہیں. ایک سانس کا انسان جو شکریہ ادا نہیں کر سکتا وہ 16,000 نعمتوں کا شکریہ کہاں سے ادا کرے گا؟ اور ان 16,000 کے علاوہ دنیا میں قرآن نے کہا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو. تو جو انسان ایک سانس کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا اس کی انگنت نعمتوں کا شکریہ, اس کا مطلب شکریہ ہمارے بس میں نہیں ہے نا. جب شکریہ ہمارے بس میں نہیں ہے تو اللہ نے ہم سے کیوں کہا کہ شکریہ ادا کرو تو نعمت پا گئی. سلوات پڑھیے محمد. چلیے ہماری باتیں بچوں کے لیے کام آتی ہیں, مثالیں خود دیں. ماسٹر آدمی کیا کرے گا, مثال لڑکے تبھی تو سمجھائے گا. کون سا الحمدللہ یار ابھی تک تو ایسا محسوس نہ کہ شکر خدا, لیکن عموماً ہماری بستیوں کا حال کیا ہے؟ گروپ ضرور ہوگا, پارٹی ضرور ہوگی, انجمن بازی. شکر ادا کیجئے کہ ابھی آپ لوگ اس مرض سے الحمدللہ رب العالمین محفوظ ہیں. خاص کر کے یو پی کے دیہاتوں میں جہاں زمینداریاں تھیں وہاں تو اور بھی ایک دوسرے زمینداروں سے, سچی نہ مان لیجیے گا مثال کے طور, فرض کیجیے ہمارے گاؤں سے اور بغل والے گاؤں سے زبردست پرانا اختلاف 100 سال کا چلا آ رہا ہے. ہم وہاں سے نکلے منظر نازمیہ گئے پڑھنے کے لیے, بغل والے گاؤں سے لڑکا اور نکلا وہ گیا میڈیکل کالج میں, اس کا MBBS میں ایڈمیشن ہو گیا. اتفاق سے ایک دن یاور کے ہوٹل پر دونوں کی ملاقات ہو گئی. وہ خود ہی آ کے بےچارا قریب بیٹھ گیا, کہنے لگا یار بس یہ سب گاؤں کا جھگڑا اپنی طرف, خاندانی بات اپنی جگہ, یار ہم لوگ یہاں پڑھنے آئے ہیں مل جل کے رہا جائے. اب وہ ایک دو بار چائے پیتے پیتے ہو گئی دوستی. نازمیہ سے ہم نکلے ایران چلے گئے, وہ میڈیکل کالج سے نکلا لندن چلا گیا MS ہونے کے لیے. ہم وہاں سے نکل کے آئے تو وسیقہ اسکول میں معمولی سے ٹیچر ہو گئے. وہ وہاں سے MS کر کے آیا بمبئی کے بڑے ہاسپٹل میں, ہاسپٹل میں وہ ہارٹ کا سرجن ہو گیا, 1.5 لاکھ روپے ایک آپریشن کا لیتا ہے. کچھ دنوں تک معاملہ چلتا رہا ہی صحیح, 200 سال ہو گئے ملاقات کو. ایک بار کچھ اپنے علاقے کے جو سیٹھیے تھے کہنے لگے یار دنیا بھر میں ادھر ادھر جاتے ہو مجلس پڑھنے, اور بمبئی کا ہمارا آشرم پڑھ دو. میں نے کہا جاتا ہوں. وہاں پہنچ گئے بمبئی میں, تو اب بمبئی میں اگر رہنے کی جگہ معقول ہو جائے تو اس سے بڑی نعمت کیا ہے؟ تو بیچارے جو ہے وہ پردیسی لوگ ہیں کھونے اسی میں اپنا رہتے تھے, مسجد کے اوپر رکھ دیا. ایک دن اتفاق سے ڈاکٹر صاحب آ گئے مجلس میں, ممبر سے میں نے ان کو دیکھا نیچے سے, انہوں نے مجھ کو دیکھا, وہ بھی مجھ کو پہچاننے کی کوشش کر رہے ہیں اور میں بھی ان کو پہچاننے کی کوشش کر رہا ہوں. یار یہ وہی لگتا ہے جو لکھنؤ میں تھا, یار یہ وہی لگتا ہے جناز میں پڑھتا تھا. مجلس ہو رہے ہیں ایک دوسرے کو پہچاننے کی کوشش, یہاں تک کہ مجلس ختم ہوئی ہم اوپر چلے گئے, پیچھے پیچھے ڈاکٹر صاحب, بھائی مولانا آپ یہ بتائیے ہے کہاں کی. میں نے کہا یار صبح تو مجھ کو تم پلاؤ. ہاں اچھا آپ بس یہ سن, چلیے معاملہ طے ہو گیا. کہاں رہے ہو؟ میں نے کہا اسے کہلے یار یہ گرمی اس میں بمبئی چھوڑو, آج کل میرے بچے گئے محرم کرنے کام, میرے پاس AC کا بہترین فلائٹ ہے, چلو میرے گھر رہو. انجمن والوں سے کہا کہ آپ سے نہ کھانے سے مطلب, نہ ناشتے سے مطلب, نہ ٹریولنگ سے مطلب, میں شام کو لے آؤں گا مجلس پڑھواؤں گا, لے جاؤں گا, میرے یہاں رہے گا, تالا چابی دے دی, اپنا سروس میں چلے گئے بےچارے. ہو 10 دن تک آرام و سکون سے رہے. لاتا ہے لے جب چلنے لگے وہاں سے تو کہنے لگے یار کہاں ٹرین میں دھکے کھاؤ گے, لو یہ تم پلین کا ٹکٹ چلے جاؤ. اتنا احسان کم کیا اس نے. جب چلنے لگے ایئرپورٹ تک پہنچانے بھی آئے,
अचानक एक एक काम था उसने कहा जी फरमाइए। कहने वो फला को जानती है ना? हमने कहा हाँ जानती। कहने यार वो लड़का बेचारा उसका एडमिशन होना है और उसके पास ऐसी कोई अब्बा का फोन आया था कि जरा कुछ भेज दो तो उसका बेचारा है, तो ये 10,000 रुपए आप लेके जाइए उसको दे दिया कि बच्चे का एडमिशन करवा दे। मैंने कहा बहुत अच्छी बात, वो 10,000 मैंने रख लिया। उसने फोन कर दिया कि मैंने मौलाना से पैसे भेज दिए हैं, वो तुमको खुद ही दे देंगे, मांगने की जरूरत नहीं है। मौलाना जो यहाँ से गए तो काहे को याद रहे, नुकता यार मौलाना जो यहाँ से गए तो रबी अव्वल भी हो गया, जमादुस्सानी भी हो गया, शाबान भी हो गया, सीखा भी हो गया, सिर्फ दूसरा मुहर्रम आ गया। दूसरे मुहर्रम में जैसे सारे परदेसी अपने वो तैनात थे, डॉक्टर साहब भी आ गए। पूछा भी पैसे का, पैसे तो मिले ही नहीं, जाने तो बेचारे कहीं मसरूफ होंगे, हम जाएंगे फैजाबाद ले लेंगे। 12 मुहर्रम के बाद आइए आइए, चपरासी को बुलाया, फौरन ये भी है और ठंडा भी है और बिरयानी भी है और टिक्की भी है और फला भी है, खूब खिलाया दो वक्त। चलने लगे, अरे क्या रुको, तुमने इतनी हमारी खिदमत की है 2 दिन और, कह रही और मुझको जाना है ये वो, अभी तक खुला नहीं, क्यों? मैं तो समझ रहा हूँ क्यों आया है, अभी नहीं कह रहा पैसे दे दो। अच्छा मैं खुदा ऑफिस चलो, कमरे में ताला बंद किया, सोचा शायद आप दे दें। गेट से निकलने लगे, सोचा शायद आप दे दें। अपनी गाड़ी में बैठने लगा, सोचा शायद आप दे दें। जब उसने चाबी घुमा दी और मैंने कुछ नहीं कहा, उसने कहा ये लगता है इसकी नीयत खराब हो गई है वसीयतन की, अब बगैर कुछ कहे देगा नहीं मांगेगा। कहना इसमें मौलाना चक्कर ये था यार, वो आए थे भूल गया, आए हमने अलमारी खोली, 10,000 दिया था, 8,000 निकाला मैंने। मैंने कहा बिस्मिल्लाह, हाँ ये 8,000 है ठीक है, चलिए कोई बात नहीं 2,000 रुपये। मैंने कहा फिर मेरे की बात नहीं, मामला साफ करो यही। क्या मतलब? मैंने कहा बस ये आज के हाथ है, दो नहीं दूंगा। अरे भैया मैंने 10 दिए थे। कहा बेशक 10 दिए थे, कभी दो क्यों नहीं दोगे? मैंने कहा जो कल से आपको नाश्ता करवा रहा हूँ, ये जो कल से टिक्की खिला रहा हूँ आपको, ये काहे में कटेगा, मेरी इतनी औकात। कहे भैया तो न खिलाते आप, जब आदमी बेदीन होता है ना तो कुरान पढ़ के बेदीन होता है, न खिलाते आप। मैंने कहा भला कैसे न खिलाते, कुरान कहता है कि अगर शुक्रिया अदा करोगे तो हम नियमतों में इजाफा करते जाएंगे। तो अपने शुक्रिया की बात कर रहा है। हमने कहा हदीस कहती है मन लम यश्कुरिन्नास लम यश्कुरिल्लाह, जो इंसान का शुक्रिया अदा न करे वो अल्लाह का भी शुक्रगुजार नहीं हो सकता। तुमने इतनी खातिर मेरी बंबई रखी, पहले मैं शुक्रिया न करता तो वक्त भी न खिलाता। कल भैया तो मेरा ही पैसा, मियाँ की जूती मियाँ का सामने, और बेचारा हमसे क्या बहस करे, ये मौली साहब 2,000 रुपए आयत पढ़ करके मेरे हरम करने के चक्कर में, आम पब्लिक को अगर बुला के लाते हैं तो फिर आयत पढ़ देगा ये, लिहाजा इन्हीं जैसे लोगों को लाइए, प्रिंसिपल साहब को लाए पकड़ के, वहाँ के जो शहर के मानो जुमा थे उनको पकड़ के लाए, और स्टाफ के 2-4 हमारे टीचर्स को ले आए। कहे भैया आप ही लोग बताइए, हमने इनको इतना पैसा दिया था, मेरा पैसा ये 2,000 हड़प कर गए। अब पूछा गया मुझसे, प्रिंसिपल साहब ने पूछा क्यों ये सही कहते हैं कि आपको 10,000 दे? मैंने कहा बेशक। ये सही कहते हैं कि आज ही हमने वापस किए? मैंने कहा बेशक। क्या ये सही है कि आप दो और इनका बाकी देने का इरादा नहीं रखते? मैंने कहा नहीं। कहा क्यों? मैंने वही बात फिर दोहरा दी कि इन्होंने इतनी खातिरदारी मेरी की कि उसका शुक्रिया मुझ पर वाजिब है। सबने एक सवाल जो शुक्रिया अदा किया। मैंने आप कुरान कहता है शुक्रिया अदा करोगे तो नेमतों में इजाफा, हदीस कहती है इंसान के शुक्रगुजार में बनोगे तो खुदा के शुक्रगुजार नहीं हो सकते। हम पगड़ी बात करके अमामा लगा के कुरान की मुखालफत करें, हम लाख आयत पढ़े, लाख हदीसें पढ़े, लाख ये सारे मदरसे के टीचर्स हमारे साथ रहते हैं, लेकिन कोई हमारा साथ देने को तैयार होगा? हर आदमी कहेगा बहुत अच्छी बात है, शुक्रिया अदा होना चाहिए, बेशक इन्होंने आपकी खातिरदारी की, आप भी इनकी खातिरदारी कीजिए, मगर शुक्रिया ही अदा करना था तो अपनी माल से शुक्रिया अदा करते, दूसरे की प्रॉपर्टी से शुक्रिया अदा करने वाले कौन? तो वही बात। अब तीसरा नुकता क्या निकला कि शुक्रिया अच्छी चीज है, मगर हलवाई की दुकान पर दादा का फातिहा नहीं होगा। अपने माल से शुक्रिया अदा करो, पालने वाले हम तेरा शुक्रिया अदा करने को तैयार है, मगर पहले ये तो बता कि इस दुनिया में हमारा है क्या? आंखें तेरी दी हुई, दिमाग तेरा दिया हुआ, हाथ तेरा, पैदा तेरी, औलाद तेरी, सब कुछ तो तेरा है, हमारा है क्या तो शुक्रिया अदा कर। अब इन सारी बातों के बाद आप बताइए शुक्रिया मुमकिन है? कोई याद
दुनिया में ऐसा है जो अल्लाह का शुक्रिया अदा कर सके? नहीं ना, जब हम अदा नहीं कर सकते वो चीज जो हमारे बस में नहीं है, अल्लाह ने मांगा क्यों? अब कौन बताएगा यहाँ इस आयत में शुक्रिया का मतलब क्या है? इन्नी तारिकुन फीकुम सकनैन, हम दो चीजें तुम्हारे लिए छोड़ के जा रहे हैं, एक अल्लाह की किताब, दूसरे मेरी तरफ जो मेरे अहले बैत में है, इनसे वाबस्ता रहोगे तो कभी गुमराह ना होगे। और नबी, ये तो शुक्रिया की आयत ही समझ में नहीं आती, कैसे तय होगा कि शुक्रिया का मतलब क्या है? अब यहाँ पर सकनैन की दूसरी पर यानी इतरत ने आवाज दी, छठे इमाम इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं, देखिए हम तो अल्लाह से बात कर नहीं सकते या कर सकते, लेकिन एक नबी ऐसे गुजरे हैं कि जो अल्लाह से, छठे इमाम फरमाते हैं इत्तेफाक से यही बात अल्लाह ने मूसा से कही थी। ये कौन बताएगा अगर अहले बैत ना होंगे तो? मूसा की दास्तान कौन नकल करेगा, तफसीर कौन बयान करेगा? छठे इमाम फरमाते हैं इत्तेफाक से अल्लाह ने यही बात मूसा से कह दी, मूसा जो शुक्रिया का हक है वो अदा करो। तो हम तो अल्लाह से पलट के कह नहीं सकते, पलट के मूसा ने वही बात कही जो अभी मैंने कही। मूसा ने कहा अल्लाह मैं तेरा शुक्रिया अदा करने को तैयार हूं, लेकिन पहले ये बता दे कि दुनिया में मेरा है क्या? जबान तेरी, आंख तेरी, नाक तेरी, दौलत तेरी, सरबत तेरी, औलाद सब कुछ तो तूने दिया है, हमारा है क्या जो शुक्रिया अदा करें? अब आवाज कुदरत आई, मूसा मैंने कब कहा है कि मस्जिद में बैठ करके शुक्र अल्लाह की तस्बीह पढ़ते भी हो? का फिर का शुक्रिया का मतलब ही यही है कि दुनिया में इंसान के पास जो कुछ है वो ये तय कर ले कि जो कुछ है सब खुदा का है, हम अमानतदार है, मालिक नहीं है। जिस दिन मिल्कियत का जज्बा निकाल के अमानतदारी के तसव्वुर कर लोगे भैया कि शुक्रिया बन जाएगा। सलाम भैया मान बदवा दीवान का नाम नहीं है शुक्रिया का। कायनात में जो कुछ तुम्हारे पास है, चाहे माल हो, चाहे दौलत हो, चाहे सरवत हो, हुकूमत हो, इख्तदार हो, जायदाद हो, जाह हो, हशम हो, खदम हो, जो कुछ है वो सब खुदा का है, तुम अमानतदार हो, मालिक नहीं हो। जिस दिन मिल्कियत का तसव्वुर निकाल दोगे, अमानतदारी का तसव्वुर पैदा कर लोगे, उसी दिन हकीकी शुक्रगुजार बंदे हो जाओगे। और अगर ये सीखना चाहते हो, समझना चाहते हो कि इसका मतलब क्या है कि जिस दिन अपने जहन से मिल्कियत, देखिए जिस दिन अमानत का तसव्वुर पैदा हुआ, बड़े से बड़ी मुसीबत, ये जो हमारा कुछ है ही नहीं, मर्केंटाइल वाले कहोगे नहीं मिल जिसमें क्या बैंक के कैशियर को देखा है आपने? देखिए अमानतदारी का रिजाज क्या, बैंक के कैशियर को देखा आपने? एक दिन आप कहें 10 लाख रुपए जमा करके आए, क्या वो खुश होता है बहुत कि 10 लाख रुपए मिल गए? उसकी सेहत को ऐसा नहीं पड़ा। दूसरे दिन दूसरा आदमी पहुंचा या आप खुद पहुंचे, 25 लाख निकाल लाए, वो बैठ के मातम करेगा कि हाय 25 लाख चले गए। क्यों? कहा इसलिए कि जब आया था तो भी उसका नहीं था, अमानतदार था, और जब वापस गया है तो भी उसका नहीं था, अमानतदार था। जिस दिन मिल्कियत का तसव्वुर निकाल के अमानतदारी का तसव्वुर पैदा कर लोगे, उस दिन बड़े से बड़ी मुसीबत को झेलना भी आसान हो जाएगा। एक वाक्य सुनाऊं आपको, इस बात पर ये बात बनवा लें, उसका नाम लिखा है उम्मे अकील, उम्मे अकील के एक बेटा है बस। वो बेटा अपने ऊंटों को लेके गया है सहरा में चराने के लिए, ऊंट का काम था चरवाई का। इतने में आके किसी ने उम्मे अकील को खबर दी, उम्मे अकील
तुम्हारा लड़का जो ऊंट को मैदान में लेके गया था चराने के लिए, ऊंट बिगड़ गया, उसने तुम्हारे बेटे को धक्का दे दिया। तुम्हारा बेटा कुएं में गिर के मर गया है। कौन सी माँ है जो बर्दाश्त करेगी, बताइए? किसका जिगर है जो सब्र कर लेगा? माँ कहती है खामोश, खबरदार, आवाज नहीं निकलने पाए। मेरे घर मेहमान आए हैं, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो मेहमानों को खिलाने के सिलसिले में? रावी कहता है हमने बकरा वकरा उसका जबा करवाया, खाना तैयार हो गया, मेहमानों ने खा लिया। खाल चुकने के बाद अब वो आजाद जो रिश्तेदार थे बस उसके जो मेहमान आए थे, आजादार की हैसियत से आके बैठे उनके सामने और कह ले साहब ये आए हैं खबर लेकर के कि मेरे बेटे को कुएं में गिरा दिया है ऊंट ने, क्या तुम में किसी को कुरान की कोई आयत याद है कि तिलावत कर दे ताकि मेरे बेटे को सवाब मिल जाए कुछ और मुझको कुछ इत्मीनान हो जाए? जैसे ही उसने ये कहा रावी कहता मुझको इत्तेफाक से यह आयत याद थी, मैंने इसी को पढ़ना शुरू कर दिया। और उसी अल्लाह की तरफ पलट के जाना है। जब हम खुद अपने नहीं है तो हमारा माल हमारा क्या होगा, औलाद हमारी क्या होगी, जायदाद? जिस दिन ये मिजाज पैदा कर लोगे इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, उसी दिन सही शुक्रगुजार बंदे हो जाओगे। एक और सुनिए ताकि हमारे बच्चों के लिए इसका वो जज्बा पैदा। सलावत पढ़िए हम शिया घर में, ये जुमला मैं पहले दिन से कह रहा हूं ना, शिया घर में पैदा होना से कोई शिया, मुसलमान घर में पैदा होने से कोई मुसलमान। देखिए दावाए मोहब्बत और है और मोहब्बत करना, एक घंटा मातम कीजिए, डेढ़ घंटा वसीयत हसन मजलिस पढ़े, लेकिन कोई गारंटी नहीं है कि वसीयत हसन शिया भी है। बहुत टफ बात कहने जा रहा हूं, कोई गारंटी नहीं। जो एक घंटा मातम करने के बावजूद मुझको बहुत तकलीफ हुई जब शेख साहब ने कहा, इंस्पेक्टर साहब ने, कि पिछले साल कुछ बच्चों ने शरारत की, हुसैनी माहौल के बच्चे, और पुलिस का आदमी कहे कि बच्चों ने शरारत की, ये अजा की तौहीन है, ये हुसैन की तौहीन है, ये करबला की तौहीन है, ये इश्क की तौहीन है। अपने अमल से बताओ कि हम आशिक है, मातम करने से इश्क साबित नहीं होता। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। हमारे मुंह में अल्लाह ने जबान दी तले दावा कर लीजिए, लेकिन एक औरत देहाती जिसने स्कूल में कदम नहीं रखा है उससे भी पूछिए तो बताएगी कि मोहब्बत का मतलब क्या है, उससे पूछिए तो बताएगी कि इश्क का मतलब क्या है। उस दिन शायद आसिया मैंने वो मिसाल आपकी, दादी अम्मा के पास पहुंच गए, दादी अम्मा आपको बहुत चाहता हूं, बड़ी मोहब्बत है आपसे। दादी अम्मा ताड़ गई कि ये मोहब्बत का दावा क्यों है, वो जो बटुए में चवन्नी है उसके चक्कर में ये दादी अम्मा का पैर दबाया जा रहा है। नहीं दादी अम्मा, हम आपसे मोहब्बत करते हैं। एक बताओ दादी अम्मा को गुस्सा आया का हम सब समझ रहे हैं, तुम सिर्फ बटुए से चाराने के चक्कर में मोहब्बत का दावा करो। नहीं दादी अम्मा, आपसे मोहब्बत है। कहा अगर मोहब्बत है तो कल जब मैंने कहा मेरी तंबाकू ले आओ, तब तुमने जो नहीं सुना, इसका मतलब जाहिल दादी को भी पता है कि मोहब्बत दावे का नाम नहीं है, मोहब्बत इताअत का नाम है। शिया घर पैदा होने थोड़ी गुरु, हम दावा करते हैं कि भाई प्यारे भाई थे, लेकिन कोई गारंटी नहीं कि वाकई हम आशिक हो, वाकई हम मोहिब हो। चुनाचे एक शख्स आया मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब, कौन हो तुम? कजी मौला आपका चाहने वाला हूं, आपका आशिक हूं। पलट के मौला ने क्या पूछा, आशिक हो के दावेदार? ये जुमला अगर मैं मिंबर से कहूं तो आप पलट के मुझसे कह सकते कि अपने बारे में बोलो, बैठ के मिंबर से जो कुछ चाहते हो बकते हो अपने बारे में बोलो, आशिक हो के। लेकिन अगर मौला किसी से पूछ ले
कि मोहिब होके दावा मोहब्बत कर दो चुप हो गया। उसने कहा खा मैं क्या बताऊं। मौला ने फरमाया मैं बताऊं मेरे आशिक कैसे होते हैं। नहीं नहीं अभी रुके रहिए, अभी तो आग वाला भी याद आएगा किसी दिन पढ़ दूंगा, लेकिन अभी रुकिए एक सलवात पढ़िए। आशिक हो के दावेदार चुप हो गया। क्या कहे क्या मौला अब मैं कैसे बताऊं। कहा मैं बताऊं मेरे चाहने वाले कैसे हैं, मैं बताऊं मेरे आशिक कैसे हैं। कच्ची मौला का आग बंद कर, आग बंद कर लिया उसने। चलो चल पड़े कुछ दूर गए, उसके बाद इमाम ने फरमाया आग खोल दो। आग खोलाई, ये कहां आ गए, ये तो कूफा नहीं है। कब बहुत दूर कूफे से आ गए, वो सामने कसाब की दुकान देख रहे हो कजी। कब वहां जाओ ये लो एक रुपए दो रुपए दे, हम जो भी मारा निकाला ये लो पैसा, जाओ उस कसाब की दुकान से थोड़ा सा गोश्त ले आओ। ये गए गांव वाले को बोले जी फरमाया भाई साहब जरा सा गोश्त दे दीजिएगा। अच्छा इसमें बहुत से लोग होंगे जो बिजनेस करते होंगे, पता नहीं कितने लोग आपकी दुकान पे आते हैं, किसी से कोई पता पूछता है हमें वो पैसा दो गोश्त हो जाओ खुदा हाफिस। लेकिन उसने देखा गौर किया, मैंने कहा भाई साहब आप यहाँ के नहीं लगते। कहा जी हाँ यहाँ के। कहाँ से तशरीफ लाए हैं आप। उसके मुंह से निकल गया कूफा, जैसे करंट लग गया। क्या कूफे से आए हो, मेरे मौला के शहर से आए हो, अली के कूफे से आए हो। कहा यार तब गोश्त खरीद के क्या करोगे भैया, परदेश में पकाएंगे खाएंगे और क्या करेंगे। कमाल करते हो, मेरे मौला के शहर से आए हो और खुद पकाओ खाओगे। कहो क्या करें फाका करें, कहने आप मेरे मेहमान हैं, आप घर चलिए। अब इसने कहा कि भैया उसमें चक्कर ये है कि वो हम अकेले नहीं है, उसने ये नहीं खोला कि मौला खुद आए हैं जिनकी मोहब्बत में खिला रहे हो। इसलिए कि उसको इतना अंदाजा तो था कि मौला को अगर अपने को जाहिर ही करना होता तो मौला जाहिर न कर देते कि मैं कौन हूँ। जब मौला नहीं जाहिर करना चाहते तो मैं क्यों जाहिर करूँ। उसने कहा उसने चक्कर ये भैया कि मैं अकेला नहीं हूँ, फिर हमारे साथ एक साहेब और भी आए हैं। उसने कहा है तो वो भी मौला ही वाले ना। अब इसमें ये नहीं कहा कि मौला वाले नहीं खुद मौला है, हाँ इसमें कोई शक नहीं। कहा दोनों मेहमान हमारे, दोनों को लेकर के आया, गुजरा साफ सुथरा किया, मेहमान डर है सौजा के पास गया, बहुत जबरदस्त मेहमान है मौला के शहर से आए, जरा खाने पीने का ढंग का बढ़िया इंतजाम करो। उसने कहा ठीक है। खाने पीने का इंतजाम हो गया, ये इनको छोड़ के चला गया दुकान पर। क्यों गया, अगर उसको पता होता कि मौला है तो न जाता। लेकिन हदीस क्या कहती है, अल्लाह फालतू जवानों से मोहब्बत नहीं करता। या पढ़ो या काम करो, बैठ के बाप के पैसे पे टीवी देखने को न दीन पसंद करता है न नबी पसंद करते हैं। नबी का साफ सुन रहा है खुदा फालतू जवानों को पसंद, लिहाजा इसको काम करना चाहिए। अगर पता होता कि मौला है तो रुक जाता। उसने कहा आप लोग तशरीफ रखिए आराम फरमाइए, मैं जरा अपना काम धाम भी कर लेता हूं। जब वो दुकान चला गया उसके दो बच्चे थे। मौला ये कहना आपको बच्चों से कुछ मोहब्बत भी ज्यादा ही थी, बच्चों से कुछ लगाव भी ज्यादा ही था। इत्तेफाक से ये दोनों बच्चे मौला के पास आ गए, बातों बातों में दोस्ती हो गई कि अचानक उन बच्चों के मुंह से ये निकला रात का खाना साथ में खाइएगा। होता ना सब बच्चों को जब कोई बड़ा मेहमान आता तो साथ में, उन सब ने मौला से कहा खाना साथ में खाइएगा। मौला ने कहा ठीक वादा, मौला ने कहा वादा। बात आई गई हो गई, शाम हुई, उसका साहब ने दुकान बंद की, घर आया, नमाज का टाइम है, मुसल्ला भी छा दिया। अब उसको ये तो पता नहीं है कि मौला भी है। देखिए कभी कभी आदमी को फजीलत और शरफ मिल जाता है और उसको खुद पता नहीं होता कि क्या हो गया, ऐसा भी होता है। मुसल्ला भी छा दिया। अब उसने ये कहा कि भैया आप हैं मौला के शहर के, मौला के पीछे नमाज पढ़े हुए, हमसे बेहतर तो है ही आप लोग, लिहाजा आप ही पढ़ा दीजिए। उसने ये कह के कि मौला के शहर के आप भी पढ़ाइए, मौला को आगे कर दिया, मौला ने नमाज पढ़ाई। उसको ये भी शर्म घर बैठे, अगर इश्क में खुलूस हो तो तुमको भागने की जरूरत नहीं है, अभी आके तुम्हारे घर
में नमाज पढ़ा के जा कहते हुए उठ बैठे। क्या कह के मौला लाए थे? आशिकों के दावेदार। तो
तो एक मतलब तो यह है कि मौला ने यह दिखलाया कि देखो हमारे चाहने वाले ऐसे हैं, और एक मतलब जो मैं समझाऊं शायद यह भी हो कि अगर सही मानों में अली को मुश्किल कुशा समझते हो तो तुमको मुश्किल कुशा को पुकारने की जरूरत नहीं है, मुश्किल के वसूल से पहले मुश्किल कुशाई के लिए अली मौजूद हो जाए। इंसान के जहन में ये तसव्वुर हो जाए कि जो कुछ कायनात में है वो सब खुदा का है, मालिक वो है, हम अमानतदार हैं, मालिक नहीं है। कि ये तसव्वुर कहां से आएगा कि जो कुछ हमारे पास है हम अमानतदार हैं, मालिक नहीं है। कि ये कुरान बतलाया वो शुक्र वाली आए कि उससे तो उल्टा समझ रहे थे। ये कैसे तय होगा कि शुक्र का मतलब यह है? इसीलिए नबी ने कहा था इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तक़लैन किताब अल्लाह व इत्रती अहले बैती, जब तक इन दोनों से वाबस्ता रहोगे कभी गुमराह ना होगे। लेकिन अगर अहले बैत का दामन हाथ से गया तो फिर हिदायत भी बल्कि कहीं उमूमी तौर पर है और कहीं खुसूसी तौर पर है। अहले बैत के लिए उमूमन नबी ने कहा इनसे वाबस्ता रहोगे तो कभी गुमराह ना होगे, और हुसैन के लिए खुसूसी तौर पर कहा है इन्नल हुसैना मिसबाहुल हुदा वस्सफीनतुन नजा, हुसैन हिदायत का चिराग है, नजात की कश्ती है। अगर हिदायत चाहते हो तो तेरे हुसैन पर आना होगा, नजात चाहते हो तो तेरे हुसैन पर आना होगा। न बगैर हुसैन के हिदायत मिल सकती है, न बगैर हुसैन के नजात। और इसका भी सही मतलब कि जो कुछ तुम्हारे पास है तुम अमानतदार हो, मालिक नहीं हो। ये कौन सिखलाएगा? जिस इसका सही देखिए, एक होती है थ्योरी एक होता है प्रैक्टिकल। थ्योरी बयान हो सकती है मेंबरों से, कुरान का ये मतलब है, शुक्र का ये मतलब है, हदीस ये कह रही है, ये थ्योरी हुई। प्रैक्टिकल करके कौन बताएगा कि जो कुछ हमारे पास है हम अमानतदार हैं, माल ये भी करबला में नजर आएगा, ये भी करबला में नजर आएगा। क्यों? एक बेटा किसी का मर जाए, हमने देखा ऐसे लोग हफ्तों खाना नहीं खाते, हफ्तों गिरिया करते हैं, और हुसैन के लिए रवायत क्या कहती है? अच्छा जुमला है मौला की करबला की, कुल मस्तकल वक्त अशरक वजहुल हुसैन, जैसे जैसे मुसीबत बढ़ती जाती थी हुसैन का इत्मीनान बढ़ता जाता था, जैसे जैसे मसायब बढ़ते जाते थे हुसैन का चेहरा चमकता जाता। क्यों? क्या हुसैन को अब्बास से मोहब्बत नहीं है? हुसैन को अकबर से मोहब्बत नहीं है? हुसैन को कासिम, वो अकबर जिसके लिए रिवायत में है कि चलते थे तो लगता था रसूलुल्लाह चल रहे हैं, मुस्कुराते थे तो लगता था रसूलुल्लाह मुस्कुरा रहे हैं, बोलते थे लगता था रसूलुल्लाह। और खुद हुसैन ने कहा भी शहादत के पहले, जब अकबर ने कहा बाबा मैं जाना चाहता हूं तो हुसैन ने क्या कहा? सबको हुसैन ने कहा है कि जाओ खुदा हाफिज, मगर बाज बुजुर्गों का फरमाना हमारे ये है कि अकबर के चेहरे की तरफ हुसैन ने रुख नहीं किया, अकबर की तरफ चेहरा उठा के नहीं कहा कि जाओ खुदा। जवान बेटे को कैसे फिर गए कैसे अली अकबर? मुझको अली अकबर के मसायल नहीं पड़ तवज्जो दिलाना कि आखिर वो कौन सा जज्बा था, जैसे जैसे मुसीबतें बढ़ती जाती थी वैसे वैसे हुसैन का चेहरा चमकता जाता था, इत्मीनान बढ़ता जाता था, सबको कहा जाओ खुदा हाफिज। लेकिन जब अकबर की बात आई अकबर से नहीं कहा तो अकबर गए कैसे? रिवायत कहती है कि हुसैन ने तरीका अपनाया कि मेरे बेटे को पता चल जाए कि बाबा राजी है, बेटे की तरफ रुख नहीं किया। कैसे जवान बेटे की तरफ रुख करके कहे बेटा जाओ मर जाओ, बेटा जाओ का। फिर क्या किया? कल जब अकबर ने आके इजाजत मांगी तो बजाय इसके कि अकबर की तरफ देखते सर उठाया आसमान की तरफ और हाथों को इस तरह बुलंद किया, अल्लाहुम्मा शहद अला हाउला इल कौम, पालने वाले
इस कौम पर तू गवाह रहना। अब वो जा रहा है मैदान में खलकन व होलकन व मंतकन रफ्तार व गुफ्तार व किरदार में हर एतबार से तेरे रसूल से मुशाहने था। और जब मैं नाना की जियारत का मुश्ताक होता था अपने इस बच्चे को ले जाता था। इतनी मोहब्बत हुसैन को, इतना लगाव हुसैन को कि अकबर के चेहरे की तरफ रोक नहीं दिया शहादत के पहले तक। अकबर जमीन करबला पर एरिया पता है असीयत कितनी हुई हुसैन को, जो किताबों ने मंजर कशी की है कि जब पर्ची का फल निकल गया और खून बनने लगा जब ये बेटा शहीद होगा तब तो हुसैन का हार्ट फेल होना चाहिए नहीं होना चाहिए। जनाब कासिम रिवायत कहती है कि जिस वक्त जनाब कासिम घोड़े से गिरे आवाज दिया अम्मा हो अदरकनी, चचा खबर लीजिए इमाम हुसैन चले। कातिल को छुपाने के लिए हम ये समझते थे बचपने में भी और कुछ दिन तक कि जनाब कासिम की लाश पामाल हुई, लेकिन जब आप गहरा मुतालिया करेंगे तब आपको अंदाजा होगा कि जिस वक्त लाश पामाल हुई उस वक्त कासिम जिंदा थे। सुना आपको ने सुना चले तेजी के साथ जब सिपाहियों ने देखा हुसैन आ रहे कातिल को छुपाने की कोशिश की भागते हुए चाहिए इधर के घोड़े इधर उधर के घोड़े उधर कहते हैं कि कासिम जिंदा थे। जब घोड़ों की टापे पड़ती थी तो कासिम चीखते थे तेरे चचा के लिए कितनी शाख वो मंजिल कि चचा को आवाज दो चचा पहुंच न सके और जब पहुंचे तो कोई फायदा ना हो। अकबर के सराहने देख लिया आपने, कासिम के सराहने देख लिया आपने, दिन में अभी बयान कर चुका हूं जब अब्बास की रूह निकली तो हुसैन इब्ने अली का आलम क्या था, हत्ता के 6 महीने का बच्चा लेकर के आए और यहां तक आवाज दे दी इल्म करामूनी फरामू आदत तफिल, अगर मुझ पर रहम नहीं कर सकते तो कम से कम 6 महीने के बच्चे पर भी रहम। इतना सब बर्दाश्त करने के बाद इंसाफ से बताइए और प्यास की शिद्दत भूख की शिद्दत जवान बेटे की शहादत जवान भाई की शहादत भतीजों की शहादत भांजों की शहादत और ये सब एक दिन में चंद घंटों के अंदर, इसके बाद क्या हुसैन इस काबिल है क्या खुद तलवार लेके निकले। बस इतनी बात था जो मसाला पहुंच चुका, क्या हुसैन इस काबिल है क्या इतनी ताकत हुसैन के अंदर होगी क्या हुसैन खुद तलवार लेके निकले। मगर राजी क्या कहता है हुसैन ने तलवार निकल और फौज पे हमला शुरू किया, फौज ने भागना शुरू किया। जब फौज भागती थी ना तो पता है मैम का जुमला क्या होता था, कहां भाग के जा रहे हो तुमने मेरे अकबर को मारा, कहां भाग के जा रहे हो तुमने मेरे अब्बास को मारा। राजी का जुमला है कि मैंने अपनी जिंदगी में ऐसा आदमी नहीं देखा कि जिसकी एक भरी दो बहन में बेटा मारा गया भाई मारा गया आलमार की आवाज़ें कहाँ से जज्बा आया कहाँ से
तक जिंदा है रहने वे सिवा बचकर करने के बाद जो आए मासूमीन में जगह करामत फरमा। या अल्लाह हमारी औलाद को, हमारी अजवाज को हमारी आंखों की ठंडक करार दे, इन्हें हमारी नजात का जरिया करार दे। हमारे मौला, हमारे आका, हमारे मालिक, हमारे साहिब, हमारे सैयद व सरदार इमाम ज़माना को हमसे राजी और खुशनूद फरमा, हजरत के ज़ुहूर में तहजील फरमा, हमें आका के गुलामों में शुमार फरमा। अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्ना हुब्बक।